पानीपत चौधरी कार पे एक और XUV 700। आज इस XUV 700 के हमने ये जो हैंडल्स हैं जिसको आप मैनुअली खोलते हो, ये भी हमने रिमोट से ऑपरेट कर दिए हैं। ये देखिए, अब आपको इनको मैनुअली खोलने की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल टॉप मॉडल की तरह हो चुके हैं। ये आज हमने किया है पानीपत चौधरी कार पे। अब इसके लिए आपको दिल्ली जाने की ज़रूरत नहीं है, ये आप अपने शहर में ही करा सकते हैं। ये देखिए, ये है XUV 700।